आज मैंने फालतू टाइम का इस्तेमाल करके बचा हुआ दिमाग लगा के ये आइटम बनाया, लेकिन मेरे मन में रहा ना गया, इसीलिए सोचा कि आपको भी ये बता दूं। जिसके लिए कागज को बीच तक दोनों ओर से मोड़कर एक बार फोल्ड करके आधे हिस्से तक बड़ी प्यार के साथ काटकर एक साइड के हिस्से को काटकर थोड़ा सा ग्लू को लगाया एंड इसको यहाँ पर चिपकाया। इसके बाद कुछ खास नहीं, बस फालतू वाली थोड़ी बहुत डिजाइन सेट करके बनाई है प्यारा सा खिलौना जो कितना गजब लग रही है। फिर भी रहा ना गया तो 4-5 लकड़ियों को गोलाई में सेट करके ढक्कन की सहायता से चिपकाकर उल्टा कर लिया एंड दोबारा से ग्लू को लगाते हुए इसके सभी सिरों पर एक एक करके ढक्कन को चिपकाने के बाद हल्का सा दिमाग का इस्तेमाल करके स्टैंड को भी रेडी कर लिया। फिर जो मेरा टाइम पास हुआ यार, कसम से मजा आ गया। लेकिन अगर आपको ना आया तो सब्सक्राइब वाले बटन को मेरे मुंह पे फेंक के अपना बदला ले सकते हो।